बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कल इतवार 18 जुलाई शाम रात से शुरू होने वाले बारिशों के नए सिलसिले की ताज़ा तरीन अपडेट के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। तफसीली रिपोर्ट से पहले तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करें। महकमा मौसमियात की रिपोर्ट के मुताबिक इतवार शाम रात से बुध के दौरान मुल्क के बालाई और वस्ती इलाकों में मज़ीद बारिशों का इम्कान है। रिपोर्ट के मुताबिक इतवार रात से मानसून हवाएं शिद्दत के साथ मुल्क के बालाई इलाकों में दाखिल होंगी, जिसके बायस इतवार शाम रात से बुध के दौरान कश्मीर, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, अटक, चकवाल, झेलम, गुजरात, मंडी बहाउद्दीन, सियालकोट, नारोवाल, गुजरावाला, हाफिजाबाद, लाहौर, शेखोपुरा, कसूर, ओकाड़ा, फैसलाबाद, झंग, टोबा टेक सिंह, सरगोदा, मियांवाली, खोशाब, दीर, सवात, बुनीर, कोहिस्तान, शांगला, मानसेरा, एबटाबाद, हरीपुर, मर्दान, सवाबी, चारसदा, नौशेरा, पेशावर, वजीरिस्तान, कुर्रम, बन्नू, कोहाट, लक्की मरवत, ट्रांक, करक, डेरा इस्माइल खान और गिलगित बल्तिस्तान के इलाकों गज़र, अस्तोर, दियामीर, स्कर्दू, गिलगित, गांचे, खरमिंग और मुल्का इलाकों में आंधी और गरज चमक के साथ बारिश की पेशगोई है। इस दौरान कहीं कहीं पर शदीद मूसलाधार तूफ़ानी बारिशों का भी इम्कान है। सोमवार से जुमेरात के दौरान भक्कर, लैया, डेरा गाजी खान, राजनपुर, मुल्तान, खानेवाल, साहिवाल, भावलनगर, भावलपुर, रहीमियार खान, सिब्बी, नसीराबाद, जाफराबाद, कोहलू, लोरलाई, बारखान, जोब, मूसा खेल, डेरा बुगटी, कोयटा, ज़ियारत, हरनाई, किला सैफुल्ला, किला अब्दुल्ला, लाड़काना, सखर, जैकबाबाद, थरपारकर, नगर पारकर, सांगड़, उमरकोट, मीरपुर ख़ास और मुल्का इलाकों में आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। इस दौरान चंद मुकामात पर मूसलाधार बारिश की भी तवक्को है। महकमा मौसमियात ने शदीद बारिशों के पेश नज़र तमाम महकमों को अलर्ट जारी कर दिया है और महकमा मौसमियात के मुताबिक सोमवार से बुध के दौरान शांगला, बुनीर, भटग्राम, मानसेरा, बालाकोट, एबटाबाद, सवात, कोहिस्तान, मर्दान, चारसदा, कोहाट, कश्मीर, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, सियालकोट, नारोवाल और डेरा गाजी खान के मुकामी और बरसाती नदी नालों में तुगयानी का खतरा है। इस दौरान रावलपिंडी, गुजरावाला, लाहौर, कसूर, फैसलाबाद, पेशावर और नौशेरा के नशेबी इलाके ज़ेर आब आने का खदशा है। ये थी बारिशों के नए सिलसिले के हवाले से ताज़ा तरीन अपडेट। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।